हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू योर ऑन चैनल। सबसे पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा हैप्पी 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 इंडिपेंडेंस डे। और ये 75वां मतलब 75वां इंडिपेंडेंस डे है। आज़ादी के 76 साल हो चुके हैं। तो आज जो है अभी टाइम हो रहा है 5:30 बज रहा है। जैसे कि आपको पता होगा थोड़ा बहुत कि मैं कोचिंग में भी पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं आज इतना पहले जग गया हूँ और मैं आज एक्सपेरिमेंट करने वाला हूँ रूबिक्स क्यूब को लेके। मैं 50 से 100 लोगों को पूछूंगा। अब देखते हैं वीडियो में पता चलेगा कि कितना लोग को मैं पूछ पाता हूँ। उनको मैं बोलूँगा कि आप रूबिक्स क्यूब को सोल्व करो, ठीक है। मैं किसी को बोलूँगा कि आपको 100 रुपये दूंगा, किसी को 200, किसी को 300, मतलब ऐसे मैं बोलूँगा। मुझे जिस पर शक होगा कि ये सोल्व कर सकता है तो मैं थोड़ा उनको पैसे कम बोलूँगा। ये फैक्ट बात है, ठीक है। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोग प्लीज़ इस वीडियो में बने रहिए, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। और वीडियो को आप लोग एंड तक देखना। और इस तरह का वीडियो शायद कि अब तक यूट्यूब में किसी ने भी नहीं बनाया, ये मेरा पहला वीडियो। तो आप लोग प्लीज़ प्यार देना इस वीडियो को, ताकि मैं और भी वीडियोस ला सकूं। और कोई भी वीडियो आपको रिक्वेस्ट है तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना। और वीडियो कैसा लगा आप लोग भी कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भाई इसको सोल्व करना कर पाओगे? देख, हम कोशिश करते हैं। हाँ करो करो, कोशिश करके देख लेते हैं। मेरे से होता है तो होता है, नहीं होता तो कोई बात नहीं। देख लेते हैं कोशिश करके। कितने मिनट का टारगेट देते हैं वो भी बताइए। कीजिए कीजिए। नहीं भाई, हमसे नहीं होगा। नहीं होगा? नहीं होगा, हमसे नहीं होगा, क्योंकि हमको पता नहीं है। पहली बार खेलते हैं। करो। पहली बार में हम थोड़ी कोशिश करने पाएंगे इतना। सोल्व हो जाएगा तो 100 रुपये मिलेगा इसमें, ठीक है। इनाम कितना रखे हैं? 100। मुझे लग रहा है शायद नहीं हो पाएगा। हाँ नहीं हो पाएगा, कोशिश करते हैं। 100 रुपये मिलेगा, 100 रुपये करके दिखाओ। नहीं हो पाएगा। आपसे होगा? नहीं हो पाएगा। हाँ आप करो। नहीं करते। हाँ हार नहीं काहे मानते हैं? घुमाइए ना। नहीं, सबसे पहले बात, किसी दिन खेले भी नहीं है, हार मत मानिए। देखते हैं, कोशिश करके होता है तो देख लेते हैं। होता है तो होता है, नहीं होता है तो कोई बात नहीं। लगता है हमसे भी नहीं होगा। नहीं होगा। नहीं होगा। सोल्व काहे नहीं होगा? करो, 100 रुपये मिलेगा। तुम कर पाओगे? नहीं? पहले सिखा दो। हाँ भाई, ये घुमा के दिखाओ। भाई कोशिश करते हैं। सोल्व कर दो, 100 रुपये मिलेगा। सोल्व करोगे तो हैदराबादी उधर लगता है नहीं। खवा पान निपा सो बिरयानी प्लेट का 100 बजे। हाँ हम पा जाएंगे। अब क्वेश्चन करो आएगा। हाँ हमसे हो जाएगा। फिर बाद में बोले हम कोशिश किए हैं। नहीं हो पाएगा। नहीं होगा। इसको मिलाना भाई, अपना कम खून कलर मिलाओ सारा। इस तरह मिलाना है आपको। 100 रुपये मिलेगा और मिला दोगे तो, ठीक है। इला कलर। हाँ हाँ गोटला इस तरह का होना चाहिए चारों तरफ। हाँ हाँ मिलाओ। हाँ कर पाओगे? हाँ? चलो सोल्व करो। हम ठीक है, तो इसको सोल्व कीजिए ये वाले को। इसको मिलाना पड़ेगा, ठीक है। 100 रुपये मिलेगा आपको, 5 ठीक है। मिनट का टाइम देते हैं। इसको मिलाइएगा तो 100 रुपये इनाम मिलेगा, ठीक है। और 100 रुपये इनाम से मिठाई लीजिए, घर में जाके खाइए। इस तरह करना होगा, ये वाला है ना सोल्व किया हुआ। बोल के हम कोशिश करते हैं, बोल वहाँ बात करनी फिर। नहीं हो पाएगा। इस तरह करना होगा, ये जैसे है ना ये। भैया इसको सोल्व कर पाएंगे? नहीं। इसको आप सोल्व कीजिए, आपको 100 रुपये मिलेगा, ठीक है। इस तरह करना होगा, ये जैसे है ना। कीजिए, कोई बात नहीं, धूप में ही सही है। कर देंगे। इस तरह करना होगा, 100 रुपये मिलेगा आपको, ठीक है। 100 रुपये इनाम मिलेगा, हाँ, ठीक तो है। उनको पहले कोशिश करने दीजिए। 100 रुपये ऐसा महत्व करेंगे। हाँ नहीं हम 500 मिलेगा। और बोलिए देते हैं। 500 मिलेगा, ठीक है। आइए 500 दूंगा मैं। आपसे नहीं होगा? चलिए ठीक है, सोल्व कर देंगे इसको। 100 रुपये इनाम तो मिलेगा। 500 रुपये मैं उनको गिफ्ट देने वाला हूँ। अगर वो सोल्व कर देते हैं तो आप लोग देखते रहिए क्या होता है। 5 मिनट का टाइम है आपके पास, देख 5 लीजिए। मिनट में कर देते हैं तो आपको 100 रुपये का इनाम मिलेगा। पुलिस में जॉब करते हैं। इस तरह से है ना, आपको इस तरह करना होगा। आप टाइम ले लीजिए, चाहे 5 मिनट का, आप आधा घंटा भी ले सकते हैं।
स्पेशल ऑटो लाओ ना, ऑटो करते हैं। ये किया हुआ है, ये मैंने कर दिया है। नहीं उसको नहीं, ये दिखाने के लिए रखा है इसको, ठीक है। इसको अच्छा, इसको मैं ये करके रख दूँ? चेंज कीजिए। चलिए, चलो उसको बिगाड़ दो, मैं इससे बिगाड़ दो उसको, ठीक है। तब तक कैमरा को पकड़ो यार, तब तक मैं इसको सोल्व कर देता हूँ। 1 मिनट, ताकि भैया बना रहा है। नहीं, आप बनाइए, मैं तो बना ही रहा हूँ। हाँ, ना बनाइए तो हम लोग देखेंगे तभी तो कर पाएंगे कुछ। देर बसाएंगे, देर अपने आप खुद बिगाड़ देंगे। मंदिर के हमसे नहीं हो पाएगा, ठीक है। ओके, सॉरी। हाँ, आपसे नहीं होगा? नहीं और कोई कोशिश? हमसे नहीं हो पाएगा, ठीक है। मैं कोशिश कर रहा हूँ भाई। हाँ, इसको सोल्व कर दो। आपको 200 रुपये दूंगा, सोल्व करो। इस तरह करना होगा, ये है ना? मिलाना होगा आपको मिलाना होगा। मेरे पास इतना टाइम नहीं है। टाइम नहीं है? 500 दूंगा। अब तो टाइम है? टाइम है ही नहीं। टाइम नहीं है या सोल्व या मिला नहीं पाओगे? मिला नहीं पाओ या ना पाओ, कोशिश करूंगा तो हो जाएगा इंशाल्लाह। हो जाएगा। लेकिन अभी मेरे पास टाइम नहीं है। आप कीजिए, आपको 5000 रुपये दूंगा। और बोलिए। टाइम नहीं है भाई मेरे पास। अभी मैं एक दावत 5000 दूंगा, 5000। दावत में आया हूं, अभी नहीं कर सकता हूँ भाई। चलो भाई, ठीक है। तो ये भाई को भी लगता है नहीं आता है। आपके लिए 500 रुपये इनाम है, ठीक है। इसको आप सोल्व मिला कीजिए। दोगे तो मिला देंगे तो 500। हाँ, इनाम इस तरह आपको करना होगा। इसी है ना? हाँ, रंग एक ही रंग। देखिए 6 रंग होगा इसमें। इस तरह आपको सोल्व करना है, इस तरह से। नहीं आ पाएगा, होगा कर लो 500 इनाम। चलिए, ठीक है। इसको आप इस तरह मिला दीजिए, ठीक है। आपको 500 रुपये मिलेगा। हाँ, आप अगर इस तरह कर मिलेगा दीजिएगा उसको मिलाने से। इस तरह आपको करना होगा। ऐसे है ना? ऐसे मिला हुआ है ना पूरा, एक कलर एक तरफ पूरा। आप इस तरह कर दीजिए, आपको मिलेगा। मिलाइए। तो ये तो अभी सीखे नहीं है, इसमें तो टाइम लिया जाएगा। कोशिश कीजिए, कोशिश नहीं होगा तो नहीं होगा, हो जाएगा तो हो जाएगा। किसी को कुछ नहीं देना पड़ेगा। नहीं मिला सिर्फ आपको मिलेगा, अगर आपने मिला दिया तो बस। जो मिलाएगा उसी को मिलेगा। क्या कह रहे हैं? वो नहीं होगा। आप मिलाएगा इसको मिला दो, ठीक है। आपके लिए 500 इनाम है। नहीं मिला पाए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नहीं मिला पाए तो कोई दिक्कत नहीं। आता है आपको? नहीं आता है। कोशिश तो करो। नहीं आता। चलिए, ठीक है, कोई बात नहीं। इसको सोल्व कीजिए। सोल्व करना है हमको। हाँ, 500 इसका प्राइस है। सोल्व कर दिया तो इस तरह करना होगा आपको, ठीक है। सोल्व करने से 500। हाँ, नहीं किए तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं। हाँ, कोशिश तो करो। इस तरह करना होगा आपको। ये जो है ना, हम समझ रहे हैं। हमें घर पे है, छोटा डुबाना है, वो करता है, हम नहीं पाते हैं। इसका भी ये है ना, सोल्व करने का भी इसका भी प्रोसेस है ना, उनको पता नहीं। ठीक है, कोई बात नहीं। इसको सोल्व कीजिए। 500 इसका प्राइस है, ठीक है। सोल्व कर दिया तो 500 इसका प्राइस, ठीक है। अगर नहीं किया तो कोई दिक्कत नहीं, कोई बात नहीं। नहीं होगा आपसे? नहीं होगा। आप कीजिए। नहीं होगा? इनके पास आओ। और नहीं है भाई, ये सोल्व हो पाएगा? इस तरह करना होगा आपको। नहीं हो पाएगा भाई, हो पाएगा मर रहा नहीं होगा। हाँ, नहीं होगा? चलिए, ठीक है, कोई बात नहीं। इतना टाइम चाहिए बहुत परेशानी। क्योंकि हम ट्राई कर चुके हैं ऑलरेडी, उसे भी पता है। अच्छा, ठीक है। इसको सोल्व कर पाओगे भाई? 500 रुपये मिलेगा अगर इस तरह कर दोगे तो। भैया कभी सेट नहीं किए। हाँ, कोशिश करना चाहोगे? कोशिश तो कर सकते हैं, लेकिन कभी किए नहीं तो कैसे कर देंगे डायरेक्ट। नहीं करना कोशिश। 500 मिलेगा, सोच लो। आप नहीं कर पाओगे तो आप देना भी नहीं पड़ेगा आपको। वो बात तो सही है, लेकिन कभी किए नहीं है ना। नहीं होगा। होगा नहीं? चलिए, ठीक है। इसको सोल्व करो। 500 रुपये मिलेगा, सोल्व कर दोगे तो। मिला के देंगे तो 500 मिलेगा। नहीं मिला है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। एक भी कोई कलर? एक भी नहीं, पूरा इस तरह करना होगा आपको। जैसे ये है ना, इस तरह मिलाना होगा। हाँ, अभी इधर
मैं हूँ ना, मैं हूँ ना। नहीं मिला भाई तो कुछ तो मिले। नहीं कोई दिक्कत नहीं है। तुमको 500 ना मिलेगा। आपको 500 मिलेगा, आप मिला दो इसको। आपका यूट्यूब चैनल है क्या? हाँ क्या नाम? सर क्या नहीं होगा। होगा नहीं? चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आप मिला के दिखाइए। तो सोल्व करो, तुम्हारे लिए 500 प्राइस है। आता है कभी तो हम ना 1 ठो 2 ठो मिला लेते हैं। समझ से बाहर है। पूरा नहीं फेंक किया हम ये है, एक बार खरीद करके बहुत कोशिश किए, 3 ठो तक मिला रहे हैं, उससे आगे नहीं पाते हैं। कभी चीज में दिमाग ही स्टेप बाय स्टेप सीख जाओगे। हमसे नहीं होगा। नहीं होगा, नहीं होगा। टाइम, डोंट वेस्ट माय टाइम एंड योर्स, प्लीज गिव मी क्यू। आपसे होगा 1000 रुपये मिलेगा, नहीं होगा? हाँ 1000 नो, नहीं होगा? चलो भाई, इनसे भी नहीं होगा। इसको सोल्व करो, 500 मिलेगा सोल्व करो तो। हाँ नहीं होगा। नहीं होगा? इसको सोल्व करो भाई, 500 रुपये मिलेगा सोल्व करो तो। नहीं हो पाएगा। हाँ आपसे होगा? नहीं होगा? आपसे होगा भाई? हाँ नहीं है? अच्छा इसको सोल्व करो इंसान, 500 रुपये मिलेगा सोल्व करेगा तो। कर पाओगे? इस तरह करना होगा, देखो सही है ना? क्या नहीं होगा? तो सोल्व कीजिए, 1000 रुपये प्राइस मिलेगा आपको, कीजिए अभी। है क्या ये इस तरह आपको सोल्व करना होगा इसको, ठीक है? इस तरह हाँ पूरा रंग का रंग लाना। हाँ कीजिए, हत्ते जल्दी थोड़े कीजिए आप, जितना भी टाइम ले लीजिए आप, कीजिए सोल्व। हवा से हवा क्यूब मिलाइए, घुमा के नहीं, उसको ऐसे घुमा, ऐसे करके सोल्व करना होगा। से आपको मिलाना पड़ेगा। ऐसे घुमा के वो करना होगा। हाँ जैसे घुमा, इसको मत बिगाड़ो, बिगाड़ो मत इसको। मैं दिखाने के लिए रखा हूँ बस। क्यूब सैंपल ये है, आपको ये बनाना। थोड़ा यही बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं। 1000 नहीं चाहिए, बताइए। नहीं चाहिए बाबू, हाँ असंभव है। आप सबसे पहली बात याद की करिए, उपदेश थी होता है, लेकिन मिलाते थे बहुत टाइम लग जाता था। मतलब फिर रोज रहा देते थे तो साला जल्दी मिला नहीं पाते थे, साला बहुत जोल जाल हो जाता है। 5 मिनट आप कीजिए ट्राई। चारों तरफ मिलना चाहिए, चारों तरफ एक तरफ। उसको बिगाड़िए मत, वाला मैं दिखाने के लिए रखा हूँ उसको। कोई टाइम मिला जैसे कम 4 मिनट 5 मिनट यहाँ करने के पलटो आ जाए एकदम साफ करके उसको एकदम घुमा हो जाए ना। अच्छा तुम ही करके दिखाओ तो। मैं मिल भी जाए नहीं बाबा, मैं तीन ही कभी जिंदगी नहीं बाबू। तुम करो। जिंदगी की बात ना बोल, लूटा बात बोल तो नहीं बाबू, फिर अब जिंदगी का बात मत बोलिए। हमको दे करके जाइए शाम तक, अगर हम मिला करके आप क्या पता आप खोल करके उसको सेटिंग कर खोल दिए। करके नहीं करेंगे। ये देखिए लगा हुआ है वहाँ पे। हाजिला ना मछली दी बुझलो जना तुम उखना करो आबे 2-4 मिनट 5 मिनट टाइम लोग डालो आबे फिर कर आगो भी दिखा तीखी के लिए पूरा जिंदगी बोले नहीं बाबू, इडा बात आप थोड़ी इडा जगह बात ना बोल। करेगा घूम दे कागज गलत पे हम भी नहीं मारो, हम भी नहीं मारो। सिको आबे सिको नहीं इसलिए बोले को नीचे सिको आबे तो बिल्स नहीं है YouTube से सिको आबे की नाम से था रूबिक्स क्यूब। मिला वो तो मिलबे। मेरा चैनल है ना यूट्यूब में, इसी का ये सिखाता हूँ मैं, ये वाला सिखाता हूँ। फिर सीखे क्या होगा? क्या होगा? माइंड गेम है। चक्का पंक्चर बनाए हुए, पंक्चर बनाए जा रहे हैं उसी को मिलवा मिलान तो अबे
आधा तीन पड़ा चले गए एक पड़ा मांग रहे जेहला एक टलिया नु बोलबम गए तो कोई ना नहीं हो बोलबम ती पहले लिखवा देखो कि मना कर दो दिया मैं छोड़ दूंगा भेजाओ रही है नहीं मतलब भेजा बात नहीं है यार ये पंक्चर नहीं बाबू अगर पंगे नो सबको कोई जब पे ही नहीं हो पाएगा। हाँ नहीं हो पाएगा। ठीक है, इसको सोल्व करो। 500 रुपये का इनाम है, ठीक है। नहीं हमसे तो ये सोल्व होता ही नहीं है भाई। नहीं होता है? नहीं होता है। बहुत कोशिश किए हैं, सक्सेसफुल नहीं होते हैं। हम भी खरीद करके लिए हैं, आप ही तो मंगा करके दिए थे। चलिए भाई इसको सोल्व कीजिए, ठीक है। इस तरह है ना, 1000 का इनाम है। नहीं कर पाए तो आपको पैसा नहीं देना होगा। इस तरह करना होगा, ये इस तरह मतलब इस तरह है ना, इस तरह करना होगा आपको। जैसे ये सारा एक ही कलर। हाँ, एक कलर मतलब एक तरफ करना होगा। चालू कर, चलो आप करके दिखाइए कैसे कर कीजिएगा। मैं 50 बार कर चुका हूँ भाई, दिखा के लोगों को मैं पागल हो चुका हूँ। देखना है तो मेरा YouTube चैनल में देख लो, सिंपल सी बात है। हाँ नहीं हो पाएगा? आपको करना है ट्राई? हाँ, आपको नहीं आता है? कोई नहीं कर पाएगा लगता है। आपको करना है? हाँ, नहीं होगा। 1000 मिलेगा, कर दोगे तो? नहीं होगा तो नहीं होगा? तो लगा पैसा मांगे थे। सोल्व करो, 1000 रुपये मिलेगा, करो। हाँ, नहीं पाओगे? इसको सोल्व कर दो इस तरह से, ठीक है। 1000 रुपये का इनाम है। नहीं होगा वो। हाँ, नहीं होगा, टाइम लगेगा। टाइम लगेगा? होगा कि नहीं होगा? इस तरह करना होगा। कोशिश करने से हो जाएगा, लेकिन टाइम लगता है। कोई भी काम अगर करेगा तो टाइम नहीं, अभी होगा कि नहीं होगा? इमरजेंसी में उतना थोड़ा कर पाएंगे। नहीं, अभी वही इनाम है ना। नहीं होगा? नहीं होगा। चलिए ठीक है। ये जो है ये सोल्व कर पाएंगे? 1000 रुपये मिलेगा सोल्व करने पर। देखना है कोशिश करके? कोई बात नहीं, कर लीजिए। देखना है? चलिए ठीक है। कपड़ा ये भाई जा रहे हैं कहीं पर। इसको आप सोल्व कर दीजिए, ठीक है। आपको 1000 रुपये मिलेगा। इस तरह आपको करना होगा। नहीं होगा। हाँ, नहीं होगा? कोशिश करना चाहोगे? 1000 मिलेगा। अगर नहीं कर पाए तो आपको देना नहीं होगा, सिर्फ आपको मिलेगा पैसा। नहीं होगा। नहीं होगा? चलिए ठीक है, इसको सोल्व कर दो, ठीक है। 200 रुपये मिलेगा सोल्व करने पे। नहीं कर पाओगे? नहीं करोगे या कर नहीं पाओगे? हाँ, नहीं कर पाओगे? तुम कोशिश कर लो, कोशिश करना तो कर सकते हो। हाँ, नहीं होगा? चलो ठीक है, इसको सोल्व करो। 500 रुपये मिलेगा तुमको। भाई मुझे नहीं आता करने का। दो। मैं थोड़ा ट्राई कर रहा हूँ, अगर हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं होगा तो कोई बात नहीं है। जानती ही नहीं हो जानती नहीं हो। अरे तो तुम करो, तुमको आता है? पूरा सोल्व करना पड़ेगा। एक लेयर आता है, एक लेयर के अलावा हाँ, एक लेयर आता है, एक लेयर के अलावा नहीं आता है। हाँ तो एक लेयर बना के दिखाओ। जल्दी बनाओ, 1 मिनट में बनाओ। फिर ये तो पता नहीं है। टाइम वो पंजा से देखिए, एक साइड मिलाया है इसने, एक साइड नहीं मिलाना है, पूरा मिलाना है, पूरा सोल्व करना चाहिए सभी तरफ। हाँ, पूरा नहीं आता है। नहीं आता है इसको, तो मैं पूछा था। तुम सोल्व करो पूरा तो आता नहीं है। एक नहीं आता है, पूरा नहीं आता है, आता है। तुम सोल्व करो, 500 रुपये तुम्हारे लिए नाम है। मेरे लिए एक भी नहीं मिल रहा मुझे। देखिए, मैंने इसको रूबिक्स क्यूब सिखा दिया है, ठीक है। तो ये सोल्व करेगा और इसके लिए इनाम रहेगा 50 रुपये का, ठीक है। सोल्व करो। ज्यादा नहीं देगा। हम जगह सिखा दो काम करना। कोई बड़ी 500 के बाद नहीं कमी लो। और ये क्या देख रहे हैं? और नहीं इसके साथ हम भी परेशान। ये खत्म हो गया। काटा मेरे नहीं, फंस गया ना यहाँ।
हंस गया क्या? दोबारा थोड़ी एक ही चांस मिलेगा तुमको। बना दिए तो ही 50 रुपये मिलेगा, नहीं बनाया तो नहीं मिलेगा ना। फर्स्ट चांस में मिला नहीं पाया है, एक चांस इसको और चाहिए। चले और देता हूँ, और दूसरा चांस नहीं, बिगड़ गया जहाँ से तो मैं देख लूँगा, ठीक है? उसके बाद और नहीं मिलेगा इसके बाद चांस और। मैं तो समझ जाऊँगा ना कहाँ से इसका बिगड़ गया है, कहाँ से भटक गया है। अब हो जाएगा। रुक दी। चलो क्लैपिंग करो इसके लिए। आइसक्रीम हमें हाँ तो मैं तुमको दे रहा हूँ, तुम लोग खा लोगे तो अलग सी बात है। 1 2 3 4 5 6 7 लो फिर दिखाओ पैसे दिखाओ। ये मैं खुद नहीं रखूंगा, सबको खिलाऊंगा। चलो मैं ले ये भी लो। जा रहा हूँ आइसक्रीम खाने। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे दोस्तों। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको देखने के लिए और भी मिलेगा इस चैनल में। थैंक यू। तो देखिए ये अमान ये पैसे जीत करके सब किसी को आइसक्रीम खिलाने जा रहा है यहाँ पर।